Hello everyone, welcome to Manula classes in the lab session of daily news analysis. Today is 24th of January 2024. You are watching with Naresh Sharma. We are going to discuss various important news and current affairs which are very important for your upcoming examinations. Yesterday there was a comment in the comment section and a student I think was asking that is this current affair is relevant also for other exams or especially for UPSC. Dear students, here I would like to make it clear that current affair, when you read current affair, there are two approaches. When you are going to understand the environment around us and the topics, news, or any issue which affect nation, society, or the world. Such kind of news or current affairs becomes relevant for your examination. When it comes to UPSC, there is one thing is extra that they ask in detail and with conceptual understanding. When it comes to other exams, it may be CUET, it may be CLAT, or other entrance examinations or government job examinations. Now they are rapidly moving towards the conceptual understanding of the candidate. So our sessions of daily news analysis becomes relevant not only for CLAT, CUET, PG, LAT, OLAT or other exams, but also for UPSC or other state government examinations. Because here we are discussing that how to deal with the current affair and how to build your conceptual understanding regarding various current events which are happening in current global scenario. So don't worry that you are with us watching the current affair daily and you are joining our session daily. So don't worry that they are relevant for which examination or not relevant for which examination. Current affair is relevant for every examination equally. So don't worry. So now we are going to start with the first news. The first news was regarding Kheda flogging incident. What it was? Regarding this event, the Supreme Court of India has observed some its observation or its views. इन्होंने कुछ कहा है इस incident के बारे में. ये क्या था event? Let's understand. There was an event in 2022 where some dance performance was happening and some people came from other communities and they belong to Muslim community and they disrupted the Hindu festivities and it caused the law and order problem. When the police was called to that place, police arrested those persons and tied to a pole. Ek pole se unko bandh diya gaya aur unki jo hai beating. उनको टॉर्चर किया गया. They were tortured and beaten up by the police officers. Now this issue was raised in the High Court of Gujarat and Gujarat High Court ordered that these police officers should be punished. So the judgment of the Gujarat High Court was challenged in the Supreme Court of India. Now the Honorable Supreme Court of India has given its observation regarding this incident. So let's understand that what are the observations given by the Honorable Supreme Court of India in this case. Supreme Court has said that it is atrocity, means ye atyachar hai. Kisne kaha? Supreme Court ne. Isme Justice B.R. Gawai aur Justice Mehta unhone kaha ki did they have an authority in law to tie people to a pole and beat them and take videos?
सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने पूछा कि क्या पुलिस के पास ये अथॉरिटी है लॉ में कि वो उनको एक पोल से बांधें, उनकी पिटाई करें और उनके फिर वीडियोस बनाएं। तो ये एक बड़ा क्वेश्चन है रिगार्डिंग पुलिस फंक्शनैलिटी, बिकॉज देयर इज नो लॉ विच अलाउ द पुलिस ऑफिसर्स टू अरेस्ट persons एंड टाई विद द पोल और बीट देम पब्लिकली। सो दिस देयर इज नो लॉ। सो द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया हैज गिवन इट्स ऑब्जर्वेशन दैट दीज आर द नॉट allowed activities by the police officers. They are not allowed to do so that in such cases. The police officers had appealed the Supreme Court ko appeal kiya tha ki unko 14 days ki imprisonment already unko jab hui thi to uske against mein wo gaye thi. Now, Supreme Court ne kehta hai, Supreme Court ke jo directions hain, unhone kaha ki ye contempt hai hamare directions ka. Means, agar police officers ne aisa kiya hai, to this is the contempt against the direction of the Supreme Court. Which were, what are these directions? These directions were given in the popular, very famous case of D.K. Basu judgment of 1996. This judgment was associated with the police abuse or custodial violence by the police or third degree violence by the police officials against the citizens or against the persons who are normally arrested in certain cases. So, now we have to understand some basic points or the gist of this judgment. What was this judgment? D.K. Basu judgment. The famous name of this is D.K. Basu judgment. D.K. Basu verdict highlighted. Kya inhone highlight kiya? Deep concern. In a free society, एक ऐसी फ्री सोसाइटी में उन्होंने अपनी चिंता बताई कि द प्रोटेक्शन ऑफ इंडिविजुअल फ्रॉम टॉर्चर अब्यूज बाय द पुलिस एंड अदर लॉ एनफोर्सिंग ऑफिसर्स। सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट में कहा कि हमारे डीप कंसर्न्स हैं और हमको चिंता करनी चाहिए कि किसी भी फ्री सोसाइटी में, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट इंडियन डेमोक्रेसी, हमें एक फ्री सोसाइटी है हमारी, तो ऐसी फ्री सोसाइटी में किसी भी पुलिस ऑफिसर को, किसी भी जो है लॉ एनफोर्समेंट जो एजेंसीज हैं, उनको ये राइट नहीं मिलना चाहिए कि वो पब्लिकली किसी को टॉर्चर करें या थाने के अंदर लोगों को टॉर्चर करें, उनके साथ में अब्यूज करें। और आपको पता होगा कि दीज काइंड ऑफ इंसिडेंट्स आर कॉमन इन पुलिस स्टेशन इन इंडिया। आई हैव बीन ऑल्सो एसोसिएटेड विद पुलिस सर्विस इन इंडिया एंड आई कैन नॉट डिनाई दैट द टॉर्चर अब्यूज are happened and that they are common in police stations all over India. And what other point about this? The police is no doubt, Supreme Court ne kaha ki under a legal duty, ki police ki ek legal duty hai, hume koi doubt nahi hai. Or it has legitimate right to arrest a criminal. Aur police ke paas mein ye right bhi hai ki wo criminals ko arrest kare and to interrogate them. To un criminals ko wo arrest kare, interrogate kare, उनका ये लेजिटिमेट राइट है किसका, पुलिस का, कि जब वो इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो क्राइम का हमको पता चले कि किसने क्राइम किया वगैरह वगैरह, नहीं किया, एक अच्छी इन्वेस्टिगेशन के लिए ये सब इनकी सबकी रिक्वायरमेंट तो है। लेकिन लॉ डज नॉट परमिट यूज ऑफ थर्ड डिग्री मेथड्स। लेकिन लॉ हमको कहीं भी थर्ड डिग्री टॉर्चर की परमिशन नहीं देता। इट डज नॉट गिव अस परमिशन टू टॉर्चर ऑफ एनी अक्यूज्ड इन द कस्टडी ड्यूरिंग इंटरोगेशन एंड इन्वेस्टिगेशन। ये व्यू अपना दिया था डीके बासु जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने। सो इन समरी में अगर कहूँ कि रिसेंट अभी जो उन पीपल को बांध करके वहां पर उनकी पिटाई हुई, देखो पुलिस इज ऑथराइज टू अरेस्ट एंड प्रोड्यूस द अक्यूज्ड पर्सन बिफोर द कोर्ट, बट दे आर नॉट अलाउड टू टॉर्चर एनी इंडिविजुअल वाइल दे आर ओनली अक्यूज्ड, बिकॉज दे आर जस्ट एलिगेशंस। प्रूफ कब होगा, जब कोर्ट में कोई केस जाएगा उसके बाद दोनों पार्टीज, पार्टी ए पार्टी बी, डिफेंडेंट और लिटिगेंट, इन दोनों की जब बहस होगी, प्रूफ्स निकलेंगे, तब वहां पर डिसाइड होगा कि हु वॉज क्रिमिनल और हु वॉज नॉट अ क्रिमिनल और हु वॉज इनोसेंट। सो पुलिस इज जस्ट टू प्रोड्यूस द क्रिमिनल्स और द अक्यूज्ड पर्सन बिफोर द कोर्ट प्रोसीजर, but not to decide that who is criminal or who is innocent.
तो पुलिस के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो ये डिसाइड करे कि कौन क्रिमिनल है और कौन इनोसेंट है। तो ये बात हमको यहाँ पे समझनी होगी। नेक्स्ट, वन ऑफ द अदर इम्पोर्टेंट न्यूज इज दैट मालदीव्स रूल्स आउट रिसर्च बाय चाइनीज वेसल इन इट्स वाटर्स। व्हाट इट इज ऑल अबाउट, ये क्या है? रिसेंटली क्या हुआ, न्यूज आई और उस न्यूज में ये था कि जो चाइना का एक वैसल है, व्हाट इज द नेम ऑफ दिस चाइनीज वैसल, दैट इज शिप चाइनीज रिसर्च वैसल दैट इज जियांग यांग होंग 03। ये पता चला कि इस शिप को जो मालदीवियन वाटर्स है, मींस वाटर्स इन द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ मालदीव, वहां पर चाइना की इस शिप को परमिशन मिली है कि वो वहां पर उस रीजन में क्या कर सकता है, रिसर्च कर सकता है। ठीक है, तो ये जब सब हुआ तो इंडिया ने इस पर अपनी कंसर्न रेज की। इंडियन गवर्नमेंट रेज्ड इट्स कंसर्न रिगार्डिंग द प्रेजेंस ऑफ चाइनीज वेसल इन इट्स नेबरहुड। सो इन दैट रिप्लाई मालदीवियन गवर्नमेंट ने यह कहा कि देखो जो चाइनीज जो वेसल आया है, ये उसका नाम है, ये ओनली फॉर अ पोर्ट कॉल के लिए है, ना कि किसी रिसर्च के लिए। ये कहा है किसने, मालदीव की गवर्नमेंट ने। तो व्हाट इज पोर्ट कॉल, पोर्ट कॉल इज जस्ट अ कॉल कि जो वेसल होते हैं, जो शिप होते हैं, वो नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए कहीं एक हॉल्ट लेते हैं, मींस स्टे करते हैं और अपनी कुछ रिपेयरिंग वगैरह हो सकती है उनकी, उनका जो है फ्यूल वगैरह का जो है उनकी फिलिंग हो सकती है ना, उनके जो ऑनबोर्ड क्रू है वो रेस्ट कर सकते हैं या ऐसा कुछ और भी फंक्शंस होते हैं उसमें, कुछ ऐसा भी बहुत सारे वर्क होते हैं। इट्स जस्ट लाइक अ हॉल्ट। व्हेन फॉर एग्जांपल व्हेन यू आर मूविंग विद योर कार, यू कैन टेक रेस्ट व्हाइल पार्किंग योर कार इन नियर बाय एरिया। सो द पोर्ट कॉल इज जस्ट लाइक दैट। तो मालदीवियन गवर्नमेंट ने कहा कि वेलकमिंग वेसल्स, द वेसल वुड नॉट बी कंडक्टिंग एनी रिसर्च व्हाइल इन मालदीवियन वाटर्स। जब तक वो मालदीवियन वाटर्स में रहेंगे कोई रिसर्च नहीं करेंगे, ऐसा कहा है मालदीवियन गवर्नमेंट ने। और क्या कहा मालदीवियन गवर्नमेंट ने, कहा कि मालदीव्स हैज ऑलवेज बीन अ वेलकमिंग डेस्टिनेशन फॉर वेसल्स ऑफ फ्रेंडली कंट्रीज। हम हमेशा जो फ्रेंडली कंट्रीज होते हैं उनके जो वेसल्स शिप्स हमारी तरफ आते हैं, हमारे पोर्ट्स के आसपास आते, हम हमेशा, हमारा एक ट्रेडिशन रहा है कि उनका हम वेलकम करते हैं। अब वो सिविलियन शिप हो सकते हैं और मिलिट्री शिप हो सकते हैं, तो उनको हम एक पीसफुल पर्पज के लिए वहां पर हॉल्ट करने की फैसिलिटी देते हैं और मोस्टली ये एक ट्रेडिशन है, ऑल ओवर द वर्ल्ड चलता है। और क्या कहा, सच पोर्ट कॉल्स नॉट ओनली एनहांस बायलैटरल टाइज between the Maldives and the partner countries, but also demonstrate the country's old tradition of Maldivian people welcoming vessels from friendly nations. So, Maldivian government ka kehna hai, ye hamara ek ancient tradition hai, ki jab bhi log hamare yahan aas paas mein isme aate hain, dusri jagah se ships aate hain, vessels aate hain, to Maldivian peoples are always welcoming these vessels from the friendly nations. Ye unka kehna hai. The authorities would uphold international best practices and relevant international maritime law. बोला हम इन सब सारे के सारे rules वगैरह का हम क्या करेंगे, follow करेंगे और इस तरीके की practice हमारी चलती रहेगी। If we talk about this ship, earlier Sri Lanka denied permission to this vessel on to its port. यही ship जब Sri Lanka जा रहा था तो अगले Sri Lanka government ने इनको deny कर दिया था, they didn't allow them to come to their port for port call के लिए और for any other purpose के लिए। देखो international issues में ये होता है कि दिखाया कुछ जाता है और होता कुछ और है। तो जो Chinese vessel है वो हो सकता है कि किसका नाम ले कि हम यहाँ पर केवल port call के लिए है, ठीक है, लेकिन वो करेंगे क्या, उसमें research करेंगे, तो इसमें issues raise किए जाते हैं। और you know कि अभी recent controversy India और मालदीव के जो relations हैं उसमें हमारा on its low पर है, ये इंडिया मालदीव्स के रिलेशन अभी लो पर है, मीन्स डाउनवर्डिंग है, तो ये इशू हमारे पास ऑलरेडी था, तो इसकी वजह से इसीलिए अभी ऐसे बहुत सारे जो इश्यूज हैं वो बहुत ज्यादा हाईलाइट। तो आपको क्या करना होगा कि मालदीव के आसपास की एक बार लोकेशन को देखें, उसकी कैपिटल क्या है, इस सबको देखें,
आसपास में और कौन कौन से उसके नेबरिंग कंट्रीज हैं उसको भी आपको एक बार विजिट करना चाहिए, अपने मैप में देखना चाहिए. सो दैट इज द न्यूज अबाउट चाइनीज वेसल इन मालदीवियन वाटर्स. नाउ वी आर गोइंग टू वन अनदर इम्पोर्टेंट न्यूज. इट इज एसोसिएटेड विद द सोसाइटी एंड ऑल्सो सम लीगल एस्पेक्ट्स. देखो रिसेंटली अभी 22nd ऑफ जनवरी को अयोध्या में राम लला के जो मंदिर है उनकी प्राण प्रतिष्ठा हुई. ओके सो देयर वाज हैप्पीनेस ऑल ओवर इंडिया एंड इवन आउट ऑफ इंडिया इन वेरियस कंट्रीज. वी आर पीपल हु आर राम भक्त, दे सेलिब्रेटेड दिस इवेंट विद डिवोशन एंड दे यूज द फ्लैग्स लाइक दिस ऑन देयर व्हीकल्स हाउसेस. ओके एंड दे वर चैंटिंग द स्लोगन ऑफ जय श्री राम. ये उनका एक नारा वगैरह उनका चल रहा है काफी समय से. लोग खुश हैं कि भाई राम टेम्पल जो है बन गया. अब हुआ क्या, इसी इश्यू में ऐसा हुआ कि कुछ पीपल कुछ मिसक्रिएंट्स ओके और उन्होंने क्या किया कि ऐसे जो व्हीकल्स वहां से पास हो रहे थे, जगह का नाम है मीरा रोड, कहाँ पर है ये, मुंबई में, वहां पर इन लोगों पर क्या कर दिया, इन लोगों के इन व्हीकल्स पर, ऐसे लोगों पर मीन्स जिनके किसी भी व्हीकल पर फ्लैग था या जो जय श्री राम के जो है चैंटिंग कर रहे थे, उन सब पर कुछ मॉब ने, एक मॉब आई ठीक है, और उस मॉब ने क्या कर दिया, उन सब पर अटैक कर दिया. उन्होंने बोला कि नहीं आप यहाँ से इन सबको नहीं कर सकते बिकॉज वो इस नारे से या इस फोटो से इस फ्लैग से चिड़े हुए थे. नाउ वी आर गोइंग To understand that what was the actual situation. अब इसमें क्या हुआ कि जब ये कहानी हुई तो जो means जो people थे Islamic extremist उनको बताया जा रहा है उन्होंने क्या किया, attack कर दिया इन बहुत सारे flags पर, बहुत सारे vehicles पर, और लोगों के साथ में means कुछ धारदार हथियार वगैरह भी थे, लोगों को कुछ bleeding वगैरह भी हुई, ऐसा बहुत सारे newspapers में और videos में देखा जा रहा है. नाउ पुलिस ने कुछ एक्शन अपना लिया और अराउंड 20% को अरेस्ट किया. अब आते हैं हम इसमें मेन इशू क्या है जिसको हम आज यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं. हुआ क्या है कि जिस एरिया में, सपोज दिस इज द रोड और इसके आसपास में जो इलीगल शॉप्स बनी हुई थी बहुत पहले से, तो जो लोग थे जिन्होंने अटैक किया वो इसी रीजन के थे, इसके आसपास के रीजन के थे ठीक है. इन व्हीकल्स पर इन्होंने अटैक किया तो गवर्नमेंट ने क्या किया, मुंबई गवर्नमेंट ने कि यहाँ के आसपास की जितनी भी इलीगल शॉप्स हैं उन सबको क्या कर दिया, डेमोलिश कर दिया ठीक है, बुलडोजर एक्शन उन्होंने लिया. नाउ आई विल आस्क यू दैट द एक्शन बाय द गवर्नमेंट ऑन सच इन सच केसेस व्हाट शुड बी द एक्शन, गवर्नमेंट के क्या क्या एक्शंस होने चाहिए कि हाउ कैन वी स्टॉप सच इंसिडेंट्स, हम ऐसे इंसिडेंट्स को कैसे रोक सकते हैं. बिकॉज आप इसको देखिए कि इंडिया में जब तक सोशल हार्मोनी नहीं होगी, लोग मिलजुल करके नहीं रहेंगे, उनमें यूनिटी नहीं होगी और ऐसे छोटे छोटे इश्यूज को अगर कम्युनल क्लैसेस में कन्वर्ट हो जाएंगे तो इंडिया की जो हार्मोनी है, हमारी पीसफुल लिविंग है, हमारा जो डेवलपमेंट है वो सब क्या होगा, डिसरप्ट हो जाएगा. सो इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एवरी इंडिविजुअल दैट दे शुड रेस्पेक्ट the religion or the faith of other people and they should never participate in such violence activities. ऐसी violent activities में कभी भी किसी को participate नहीं करना चाहिए. तो वहाँ पर heavy police deployment हुआ है, RAF को भी वहाँ पर deploy किया गया. What is RAF? Rapid Action Force. ये CRPF का ही एक क्या है, special force का जो है group है, battalions है इसकी, जिनको स्पेशलाइज जो है ट्रेन किया गया है स्पेशली फॉर मॉब कंट्रोल के लिए. सो यहाँ आप अब देखिए कि कॉन्स्टिट्यूशन भी हमारा अलाउ करता है कि हम अपनी अपनी फेथ वगैरह को प्रैक्टिस कर सकते हैं. तो ऐसे इश्यूज जो होते हैं वायलेंस एक्टिविटी वाले, वायलेंट एक्टिविटीज वाले, उन इश्यूज को हमें सोशल मीडिया वगैरह पर भी वायलेंट उनको मीन्स वायरल करने से बचना चाहिए. बिकॉज ऐसे जो इश्यूज होते हैं सोसाइटी में डिस हारमोनी क्रिएट कर देते हैं और बहुत सारा र्यूमर उनकी उनमें से क्या हो जाता है, वायरल हो जाता है और लोगों को एक्चुअल फैक्ट से कुछ पता नहीं होता और कम्युनल क्लैशेस उसकी वजह से हो जाते हैं ठीक है. तो आपको भी ध्यान में रखना है कि जब भी ऐसे कुछ कम्युनल क्लैशेस वगैरह के ऐसे वीडियोज वगैरह ऐसा कुछ भी हो
तो कोशिश ये करनी है कि कम्युनल क्लासेस ना हो. नाउ अनदर न्यूज इज एक्सरसाइज खंजर. व्हाट इज द नेम ऑफ दिस एक्सरसाइज? दिस इज एक्सरसाइज खंजर. नाउ लेट्स हैव अ लुक अबाउट द की पॉइंट्स ऑफ दिस एक्सरसाइज. रिसेंटली इंडिया एंड किर्गिस्तान. इंडिया और दूसरा कंट्री कौन है? किर्गिस्तान. नाउ टेल मी द कैपिटल सिटी ऑफ दिस कंट्री. ये कंट्री कहां पर है, इसकी क्या कैपिटल है? इन दोनों की स्पेशल फोर्सेस ने क्या किया है, खंजर एक्सरसाइज को परफॉर्म किया. कहां पर? हिमाचल प्रदेश में. सो नाउ यू हैव टू कीप इन माइंड टू पॉइंट्स. नंबर वन, कि एक्सरसाइज खंजर इज द एक्सरसाइज ऑफ विच टू कंट्रीज? इट इज इंडिया एंड किर्गिस्तान. ओके, द अनदर पॉइंट, द सेकेंड पॉइंट इज दैट खंजर एक्सरसाइज इज आर्मी एक्सरसाइज. इट इज नॉट नेवी एक्सरसाइज और इट इज नॉट अ एयरफोर्स एक्सरसाइज. सो हियर यू कैन एक्सपेक्ट सम क्वेश्चंस वेयर दे कैन आस्क. नाउ थर्ड पॉइंट कम्स दैट दिस एक्सरसाइज टुक प्लेस इन विच स्टेट? देन इट वाज टुक प्लेस इन हिमाचल प्रदेश. और ये सारे के सारे स्पेशल फोर्सेस के कमांडोज वगैरह इसमें पार्टिसिपेट करते हैं. की पॉइंट्स की बात करें, 2011 से ये स्टार्ट हुई थी. इंडिया ने जो है सबसे पहले इसको जो है स्टार्ट किया था, तो ये 2011 से कंटिन्यूस है और तब से चली जा रही है. और क्या होता है इसमें, जो दोनों कंट्रीज की स्पेशल फोर्सेस हैं वो अपने एक्सपीरियंस वगैरह को क्या करते हैं, शेयर करते हैं. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज इज पराक्रम दिवस. व्हाट इज पराक्रम दिवस? द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हैज एक्सटेंडेड ग्रीटिंग्स टू द पीपल ऑफ इंडिया ऑन पराक्रम दिवस. ये सभी देशवासियों को शुभकामनाएं दी, वेलविशिंग दी किसने? ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. की पॉइंट्स क्या है इस पराक्रम दिवस के? देखो, दिस पराक्रम दिवस इज सेलिब्रेटेड ऑन एवरी जनवरी ऑफ 23rd. इट इज फॉर वॉट? इट यूज टू कोमेमोरेट द बर्थ एनिवर्सरी ऑफ फ्रीडम फाइटर, दैट इज सुभाष चंद्र बोस. ही इज ऑल्सो नोन एज कॉमनली नेताजी. पॉपुलरली वो इसी नाम से है. क्या नाम से जाना जाता है उनको? नेताजी के नाम से भी कॉल है. दिस ईयर अभी उनकी 127th बर्थ एनिवर्सरी है. ठीक है, इनको नेताजी हम कहते हैं, अभी बताई है. इसका एम क्या है? What is the aim of this Parakram Divas? Parakram. Parakram का मतलब होता है, means bravery. ठीक है? A fighting जो है spirit. So its aim is to instill fearlessness, patriotism, especially among the youth. तो देश का जो युवा है, youth है, उसमें निर्भीकता, fearlessness, patriotism, देशभक्ति की भावना को inculcate करना ही इसका क्या है, main focus है. Now let's have some key points about our Netaji, that is Subhash Chandra Bose. He born in 1897 on 23rd of January. कहाँ पर? कटक, उड़ीसा में है. उड़ीसा और उसी का एक place है, that is called कटक. तो इन्होंने, इनकी सबसे बड़ी बात क्या थी कि they joined the civil services examination qualified and it was in 1920. But इन अप्रैल 1921 जब उनको पता चला कि इंडिया में नेशनलिस्ट टर्मोइल चल रहा है और इन चीजों पर जब उनका ध्यान गया तो दे ही रिजाइन फ्रॉम हिज पोजीशन और वहां से रिजाइन कर दिया और ही वाज एन इंडियन नेशनलिस्ट हो गए फिर वो पूरी तरह से. और उन्होंने ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के अगेंस्ट में इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट किया बड़े लार्ज स्केल पर और इंडियन नेशनल कांग्रेस को भी ज्वाइन किया और उसके प्रेसिडेंट भी रहे. लेकिन महात्मा गांधी जो थे, एम के गांधी, उनके साथ में जब उनके आइडियोलॉजिकल मीन्स इश्यूज हुए तो उन्होंने फिर कांग्रेस से रिजाइन कर दिया. बिकॉज महात्मा गांधी की जो आइडियोलॉजी थी वो उनको बिल्कुल पसंद नहीं आई और फिर उन्होंने अपनी ही आइडियोलॉजी पर काम किया. फिर उन्होंने ही एक ब्लॉक का फाउंडेशन रखा, एक पार्टी का, उसका नाम था फॉरवर्ड ब्लॉक. This is a question which has been asked multiple times in various examinations, that who was the founder of forward block. Then it was Subhash Chandra Bose. Kya kaam tha is block ka? An organization aiming to unify all the anti-British forces in India. Jisko bhi British forces, jo British government thi, uske against jitne bhi log the, un sab ko kya karna tha? Unite karna tha. Theek hai? To
ये जो फॉरवर्ड ब्लॉक था एक्चुअली नाम क्या लग रहा है इसमें, फॉरवर्ड मीन्स हम एडवांस आगे मूव कर रहे हैं। तो जिस आइडिया को 1942 में जो था ना कहा गया था कि डू और डाई वाला जो स्प्रिट थी जो 1942 में आई, उसी स्प्रिट को लेकर के ये 1921 से ही काम कर रहे थे, ठीक है। लेकिन गांधी और जो मॉडरेट्स थे वो चाहते थे कि नहीं, इतनी स्पीड में ये आंदोलन नहीं होना चाहिए, और भी बहुत सारे एलिगेशन ऊपर लगते हैं। तो ये उसी स्प्रिट को लेकर के काम कर रहे थे। तो ध्यान रखिएगा कि फॉरवर्ड ब्लॉक वॉज फाउंडेड बाय नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। इन्होंने और क्या किया, जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर आया तो उस समय पर ये इंडिया से बाहर चले गए और सोवियत यूनियन, जर्मनी, जापान, यहाँ के जो ये जो दीज थ्री कंट्रीज वर बेसिकली अगेंस्ट द ब्रिटिश, तो ये ऑलरेडी ब्रिटिश के अगेंस्ट में थे, तो इनके साथ में इन्होंने अलायंस बनाने की कोशिश की और अलायंस बनाया भी, और ब्रिटिश ऑफिशियल्स के अगेंस्ट में इन्होंने फाइट का जो है बहुत बड़ी स्प्रिट जो है दिखाई। विद जापानीज असिस्टेंस जब इनको मिला तो उन्होंने एक फोर्स बनाई दैट इज नोन एज इंडियन नेशनल आर्मी, ठीक है। तो जिसको कई बार हम कहते हैं ना आजाद हिंद फौज, उन्होंने बनाई। और इसमें कौन लोग थे, इंडिया के जो वार प्रिजनर्स थे, प्लांटेशन वर्कर्स थे बहुत सारी कंट्रीज में, उनको रिक्रूट किया एंड ही फाउंडेड द आजाद हिंद फौज दैट इज नोन एज इंडियन नेशनल आर्मी, उन्होंने इसका फाउंडेशन रखा। और एक बात और हिस्ट्री में कई बार जो है यू कैन एक्सपेक्ट सच क्वेश्चंस दैट हु वाज द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ आजाद हिंद गवर्नमेंट, तो उन्होंने बाहर रह करके ही एक गवर्नमेंट भी बनाई थी इवन बिफोर इंडिपेंडेंस दैट इज 1947, उससे पहले ही नेहरू जी प्राइम मिनिस्टर बने, उससे पहले ही उन्होंने भारत को स्वतंत्र मीन्स इंडिपेंडेंट जो है डिक्लेयर करके अपनी एक गवर्नमेंट भी इन्होंने बना ली थी, ठीक है। तो एंड लीड द इंडियन नेशनल आर्मी इन बैटल अगेंस्ट अलीज इन इम्फाल और बर्मा में जो वॉर हुआ था जापान के साथ मिलकर के, इन्होंने ब्रिटिश फोर्सेस के अगेंस्ट में वॉर को भी फाइट किया और अपनी आर्मी को लीड किया। सो वी कैन अंडरस्टैंड दैट नेताजी जो सुभाष चंद्र बोस है, इनकी पर्सनैलिटी बहुत हाई है कि देखो आपकी वो ऐसे व्यक्ति थे कि जिन्होंने सिविल सर्विसेज को मीन्स वहां से रिजाइन कर दिया और क्या किया, रिजाइन करने के बाद अपनी एक आर्मी खड़ी कर दी। फियरलेसनेस थी इनके अंदर, मीन्स ही वॉज नॉट आस्किंग फॉर हेल्प फ्रॉम द ब्रिटिश गवर्नमेंट बट क्रिएटिंग फियरलेसनेस, फियरलेस आर्मी, फियरलेस मीन्स सोल्जर्स टू फाइट अगेंस्ट द ब्रिटिश गवर्नमेंट। तो उनका जो पर्सनैलिटी है बहुत हाई है, तो उनसे हमें सीखने को बहुत कुछ मिलता है। So guys, we have discussed various important news today and we are going to end today's session in the hope that we will meet again in the next session tomorrow. So, tab tak ke liye, goodbye, take care, bye-bye.